एक छोटा डॉगी चिबी और एक खरगोश का बच्चा लोपी जंगल के किनारे रहते थे। एक दिन लोपी ने चिबी को चुनौती दी, दौड़ में हरा दूंगा। चिबी हंसा, कोशिश करो। रेस शुरू हुई। लोपी तेजी से कूदा, पर चिबी ने स्मार्ट तरीके से छोटा रास्ता लिया। अचानक लोपी फंस गया झाड़ियों में। चिबी ने उसे बचाया। लोपी बोला, तुम जीत गए। चिबी मुस्कुराया, दोस्ती बड़ी है रेस से। दोनों ने साथ साथ घर लौटने का फैसला किया। फिर भी आपने लाइक नहीं किया।